बच्चे ने कहा कि सर मैं क्लास 11th मेरा वेस्ट है, क्लास 12th में आया हूँ, क्या आपके यूट्यूब के लेक्चर्स एनफ है क्या? मैडम आई वुड से अदर वे अराउंड कि ना क्लास 12th और 11th दोनों आपको एक साथ पढ़ने हैं, तो आई वुड से दैट कि हो सकता है कि आपके पास इतना समय ना हो कि आप सारे के सारे यूट्यूब के लेक्चर्स देख पाओ। तो ऐसे केस में आप थोड़ा-सा आपको फास्ट करना पड़ेगा, थोड़ा-सा आपको ज़्यादा मेहनत करनी पड़ेगी। और सेकंड बच्चे ने पूछा कि सर मैं कौन-सा स्टडी मटेरियल करूँ? बेटा आपके पास कोई भी स्टडी मटेरियल हो, आप वो आपका जो कोचिंग हो उसका यूज़ कीजिएगा। उसके अलावा मेरी तरफ से ये है कि 2019 से लेके 26 के जेईई मेन के जो पीवाईक्यूज़ हैं, वो सारे के सारे अगर सॉल्व कर लोगे तो बिल्कुल मामला बड़े आराम से सेट हो जाएगा। ऑल द बेस्ट।